इधर इधर तो इधर तो देखो क्या हालत है, इधर यही हालत है। ओह दुकान दुकान देखो तो सही। एक एक फ्लोर डूब गया, पूरा फ्लोर। और बारिश चालू है साला, रुकता भी नहीं है, पूरा फ्लोर डूब गया। हाँ हाँ देखो तो आदमी जावे जावे कहाँ है? जो अंदर घर में रहेगा। ओह ये तो ये रोड है। अरे ये रोड है, मेन रोड है। ट्रेन रुका नहीं दे हमारा भी, ऐसा लग रहा है।